तो बहुत कोई को कन्फ्यूजन रहती है कि हम लोग घर पर पिज्ज़ा कैसे बनाएं, वो भी माइक्रोवेव में। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले बेस लेकर पिज्ज़ा को रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैं तंदूरी चिकन पिज्ज़ा बना रही हूँ। तो माइक्रोवेव को 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे कन्वेक्शन मोड में 180 डिग्री में। और फिर उसके बाद उसमें पिज्ज़ा डालेंगे और फिर डालने के बाद फिर से कन्वेक्शन मोड में 180 डिग्री में 20 मिनट के लिए इसे बेक कर लेंगे। और मेरे पास अभी पिज्ज़ा ट्रे नहीं है तो मैं इसे डायरेक्ट ग्लास में रख कर पका रही हूँ। तो इस तरह माइक्रोवेव में आप पिज्ज़ा बना सकते हैं और ये अच्छे से बेक भी हो जाता है। और देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल मार्केट जैसा दिख रहा है। तो ये थी पिज्ज़ा बेक करने का तरीका।